नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके होम्योपैथिक चैनल होम्योपैथिक ट्रीटमेंट में। आज हम बात करने वाले हैं सर्दी जुकाम खांसी के ऊपर। सबसे पहले देखते हैं ये क्यों होता है, इसका कारण क्या है। वैसे तो यह रोग मौसम के बदलने से होता है, लेकिन प्रायः सभी मौसम में हो जाता है। इसके अलावा दूषित वायुमंडल, धूल तथा धुआं वाले स्थान में जाने से हो जाता है। गर्म स्थान में काम करते करते अचानक ठंड पानी पी लेने, वर्षा में भीगने, कसरत के बाद स्नान कर लेने आदि कारणों से भी होता है। वैसे तो इसके और भी कारण हैं, लेकिन ये मुख्य कारण हैं। तो अब हम इनकी कुछ विशेष दवाएं जो हैं लक्षण के हिसाब से जो चलती हैं उनको देखते हैं। रोग की प्रारंभिक अवस्था में यदि ठंड हवा लगने के कारण सर्दी जुकाम हो तो एकोनाइट 30 या 200। एकोनाइट 30 अगर दे रहे हैं तो दिन में 3 बार दें। एकोनाइट 200 दे रहे हैं तो उसको 2 बार दें। ये हमने पिक्चर इसकी लगा दी है। अब अगली दवा हम देखेंगे। गर्म के बाद ठंड लगकर सर्दी जुकाम हो जाना, वर्षा में भीगने पर हो तो डलका मारा 30 को 3 बार दें। वैसे बरसात की सबसे बेहतरीन दवा है सर्दी जुकाम की डलका मारा। और भी दवाएं हैं लेकिन ये बेस्ट है। अगला देखेंगे। नाक से पानी बहना, ठंड लग जाना, नाक पोंछते पोंछते चमड़ा छिल जाना, बहुत छींकें आना, किसी प्रकार की गंध सहन न करना, ऐसे केस में हम आर्सेनिक एल्बम देते हैं। आर्सेनिक एल्बम हमारी 30 या 6 पोटेशियम दे सकते हैं। अगली दवा है सर्दी जुकाम के कारण बार बार छींक आना, नाक से पानी गिरना, बेचैनी, शरीर में दर्द होना, तो ऐसे केस में हम एलियम सीपा देते हैं। एलियम सीपा को क्या करते हैं, दिन में एलियम सीपा 30 दिन में 3 बार देते हैं। अगली दवा है हमारी साइलिशिया। साइलिशिया के लक्षण क्या है। नाक में जुकाम के कारण खुश्की, नाक में पपड़ी जम जाना, प्रातःकाल छींकें आना, अगर ये सब लक्षण हैं तो इस केस में हम साइलिशिया देते हैं। तो साइलिशिया 30 पोटेंसी में दिन में 3 बार लें। ज़्यादातर केसेस में 2 से 3 दिन में कंप्लीट रिलीफ मिल जाता है। अगली दवा हम देखेंगे। गाढ़ी सर्दी से नाक भारी हो, ज़ोर से नाक झाड़ने पर भी न निकले, कभी कभी नाक से खून निकलता हो, तो ऐसे केस में इपिकॉक 30 या 200 है तो 2 बार लेंगे, 30 है तो 3 बार। अगला लक्षण देखेंगे। पुरानी सर्दी जुकाम या खांसी के बाद गला बंद हो जाए तो ऐसे केस में सल्फ़र देते हैं। सल्फ़र। अब हम चलते हैं खांसी के ऊपर। खांसी के क्या कारण है और खांसी क्यों होती है। डॉक्टरों का मानना है कि खांसी कोई बीमारी नहीं है, बल्कि दूसरे रोग के लक्षण के फलस्वरूप खांसी प्रकट होती है। सर्दी, निमोनिया, तपेदिक, दमा, अस्थमा तथा लीवर की खराबी के कारण खांसी पैदा होती है। यह वायु नली में जलन, अधिक कफ के बनने, धुआं, धूल के कारण तथा स्नायु की गड़बड़ी से होती है। यह गले तथा फेफड़ों के विकार से उत्पन्न होती है। सर्दी लग जाने के कारण जुकाम उत्पन्न हो जाता है और जुकाम ठीक होने के बाद खांसी हो जाती है। अब हम कुछ दवाओं के बारे में देखेंगे। सूखी बहुत तेज़ खांसी, वमन कफ, खांसते खांसते सिर तथा छाती में दर्द, छाती में सुई चुभने की तरह दर्द, पसलियों में दर्द, तो ऐसे केस में हम ब्राइनिया 30 देते हैं, दिन में 3 बार। अब अगला देखेंगे। सोने के बाद खांसी शुरू हो जाए और बलगम निकलने पर कुछ आराम मिल जाए, तो ऐसे केस में हम क्या करते हैं, लैकेसिस 30 को दिन में 3 बार देते हैं। ये सभी दवाएं लक्षण के हिसाब से लेना है। जो लक्षण मिले उसी के हिसाब से आपको दवाएं लेना है, सभी दवाओं के एक साथ नहीं लेना है। अगली दवा देखेंगे हम। सूखी खांसी सोने पर रात को बढ़ जाती हो, बैठने पर घट जाती हो, तो ऐसे केस में हायोसाइनस। मैं इसका पेशेंट रहा हूँ। मुझे 1 साल पहले ऐसा हुआ था, तो मैं हायोसाइनस से ही ठीक हुआ था। अगली दवा देखेंगे। यदि टॉन्सिल बढ़ जाने के कारण खांसी हो तो हिपरसल्फ या कुप्रा मेटालिकम दिन में 2 बार या 3 बार देंगे, अकॉर्डिंग टू पोटेंसी। अगर 200 है तो 2 बार, 30 है तो 3 बार। अगर चित्त होकर सोने से खांसी बढ़ जाए या दाहिने करवट सोने से बढ़े, तो ऐसे केस में अमोनियम म्योर 30 देते हैं। अमोनियम म्योर 30 को दिन में 3 बार।
अगला है बार बार होने वाली खांसी, गले के अंदर घड़ घड़ या साए साए की आवाज़ होना, कुछ भी नहीं निकलता हो, उल्टी हो, तो ऐसे केस में एपिकॉक 30 को दिन में 3 बार लेने से आराम मिलता है। अगली दवा हम देखेंगे हुपिंग खांसी की उत्कृष्ट दवा जो होती है वो है एसिड कार्ब। बस इतना देखना चाहिए कि खांसी अगर हमारी स्टार्टिंग है तो एसिड कार्ब रामबाण की तरह काम करेगा। इसका पिक्चर ये है। अगली दवा देखेंगे हम कुत्ते की आवाज़ की तरह वाली खांसी हो, जिसको ढाए ढाए बोलते हैं, भौं भौं, गला सुरसुरा कर होने वाली खांसी, रात को बढ़ जाना, ऐसे केस में हम क्या करते हैं एम्ब्राग्रेजिया देते हैं। एम्ब्राग्रेजिया को 30 पोटेंसी में दिन में 3 बार। अगली दवा देखेंगे बलगम तथा सूखी दोनों प्रकार की खांसी, गर्म चीज़ लेने से आराम, सर्दी के मौसम में होने वाली खांसी के लिए हम ब्रायोनिया और रस्टॉक्स देते हैं। ब्रायोनिया 30, रस्टॉक्स 30 दोनों को 30 पोटेंसी में दिन में 3 बार लेने से ज़्यादातर केसेस में 2-3 दिन में आराम हो जाता है। अगला देखेंगे जुकाम के बाद खांसी, सूखी खांसी, बेचैनी के साथ अगर खांसी आ रही है तो ऐसे केस में हम नक्स वोमिका देते हैं। नक्स वोमिका 30 पोटेंसी में दिन में 3 बार लेने से इस तरह की खांसी से आराम मिल जाता है। अगला लक्षण देखेंगे सूखी खांसी जो दम फुला देने वाली हो, सोते ही बढ़ जाए, दिन में बिल्कुल भी खांसी ना होती हो किंतु शाम को या रात को शुरू हो जाए, तो ऐसे केस में कोनियम 30 को हम दिन में 3 बार लेने से आराम मिलता है। 3 दिन दवा करने से क्योर हो जाती है बीमारियां ज़्यादातर, बशर्ते इसको समय से लें। अगली दवा देखेंगे केवल दिन में या भोजन के बाद होने वाली खांसी के लिए स्टेफिस एग्रिया 30 पोटेंसी में लेने से हमको तुरंत आराम मिलता है। वीडियो पसंद आया दोस्तों तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।